हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करती हूँ अपने चैनल किचन फूड डिलाइट में। आज हम बनाने जा रहे हैं मिस्सी रोटी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए चाहिए हमें गेहूं का आटा, बेसन, मक्के का आटा, ये है बाजरा का आटा, ज्वार का आटा। और इसमें हम ले रहे हैं थोड़ा सा धनिया पत्ता, अदरक घिसा हुआ, थोड़े से नमक, ग्रीन चिलीज एंड ऑनियन। और इसमें कुछ ड्राई मसाले जिसमें ये कोरिएंडर सीड, अजवाइन, थोड़ी कसूरी मेथी एंड ये तिल। ये है सारे ड्राई स्पाइसेस। इसको आटे में डालने से पहले हमको इसको थोड़ा सा भून लेना है। तो चलिए गैस शुरू करते हैं। थोड़ा सा पैन हीट हो जाए तो हमें इसमें सारे ड्राई मसाले इसमें डालने हैं और इसको थोड़ा भून लेना है। मसाला हमारा थोड़ा ड्राई रोस्ट हो गया है। इसको हम थोड़ा सा दरदरा कूट लेंगे या फिर ग्राइंडर में थोड़ा सा पीस लेंगे। तो गैस करेंगे बंद और इसको थोड़ा पीस लेंगे ग्राइंडर में। ड्राई मसाले को ग्राइंड करने के बाद ये कुछ ऐसे दिखेगा। तो चलिए इसको हम आटे में डालते हैं। अब इसको आटा लगाना शुरू करते हैं। सब कुछ ठीक से मिला लेना चाहिए पहले। आटा अब हमारा गूंथ चुका है। इसको हम एक टॉवल में या फिर एक प्लेट में थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। तो चलिए अब हम रोटी बेल लेंगे। इसमें से एक लोई ले लेंगे हम, थोड़ी सी सूखी आटा डाल के इसका एक रोटी या चपाती जो बोलना चाहे वो बना लेंगे। इसमें बेसन, मक्के का आटा, बाजरा है, ये सब थोड़ा सा फट जाता है, इसलिए थोड़ा केयरफुली हमको इसे रोल बनाना पड़ेगा। आप चाहें तो थोड़ा सा सूखा आटा इसमें स्प्रिंकल कर सकते हैं ताकि ये ठीक से फट ना जाए। एक साइड से ये पक चुका है, अब हम इसको दूसरी साइड से भी पका लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी घी और या फिर बटर डाल सकते हैं। ये मैंने बटर ले लिया है। लग रही है ना खूबसूरत। वैसे हम और एक रोटी बना लेंगे। थोड़ी सी सूखा आटा और आराम से जैसे बेलें इसको, जैसे ये फट ना जाए।
लग रही है ना ये अच्छी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।